ਇਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਪਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਅਥ ਧਰਮ ਸ਼ਾਸਤਰ ਵਿਜੈ ਮੁਕਤ ਲਿਖਿਤੇ ਸਾਖੀ ਸ੍ਰੀ ਮੁਖਵਾਕ ਪਾਸ਼ਾਹੀ ਦਸਮੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਾਮੇ ਪਾਸ਼ਾ गुरु के भाग घुके वाली जिला श्री अमृतसर जी विखे दीवान के बैठे थे एक पंडित ज्योतिषी आके अर्ज करी के गुरु जी मैं ज्योतिष विद्या जानता हाँ गुरु जी ब्राह्मण विद्वान देख कर आदर मान किया निवास दिया एक दिन पंडित माता जी दे दर्शन को महलों में गया और अर्ज करी माता जी मैं ज्योतिषी हाँ माता गुजरी जी पुछया हे पंडित ज्योतिष तेरा की होगा तब पंडित देवीदास जी ने हथ देखया और ग्रह विचार प्रश्न सोध हथ जोड़ कर कहा ते लेख अंश नहीं लिखी फिर माता जी उसे रुखसत किया मन में बड़ी चिंता उपजी गम ते को रोग उपज्या एक रोज ਗੁਰੂ ਜੀ ਪਾਸ ਮਾਤਾ ਨੇ ਅਰਜ ਕਰੀ ਹੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪੁੱਤਾਂ ਦਾ ਉਪਾਅ ਹੋਵੇ ਜੋ ਦੇਹ ਦਾ ਰੋਗ ਹਟੇ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਬਚਨ ਕੀਤਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਾਓ ਤੇ ਕੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਕਰਵਾ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਅਮਨ ਸਿਲਾ ਪਰ ਬੈਠਕਰ निरंकार का तप भजन किया है उसके आधार के आसरे तो हाँ दे। शरीर तो निरंकार जी साहबादा बख्शन गए श्री गुरु ग्रंथ साहेब जी का अखंड पाठ करवाया ते फिर पांच रोज पिछे माता जी दे शरीर अंदर श्री साहबजादे जी का आई स्थित हुआ वैसाख सुधी दो समत सतार सौ तेई माता जी दी विखे कोई रोग ना रहा बड़ी प्रसन्नता को प्राप्त पई जैसे सोलह बरसा की उम्र पासे गुरु जी के बाग श्री गुरु जी पाँच महीने रहे फिर गुरु जी हुक्म कि असा पटने शहर तब किया उतों ज्यादा अवतार धारेगा और खालसा प्रकट करेगा इतना हुक्म सुन माता जी ने बखता मल होर सिखा संत भगत अर्ज करी हे गुरु जी तुसा कैसा तप किता कृपा करके दसो सुन के प्रसन्न होवे गुरु जी बचन किता जदों महका सुर दैत देवत्याज खो के बहुर हंकार को प्राप्त पिया के साथ लगा सी जंकर ने अपने मनो इच्छा धार के देवी लियाकर अपने मेल में बलि पुत्र पैदा करांगा। एक समय युद्ध देवी थकत पई अलोप हो गई फिर दैत ने बड़ा धूं मचाया गुरु जी वचन किता असी गुरु दोवें गंगा जी के किनारे तपतार के बैठे से और शेर के मृगान पर फिर दैत कर बड़ा दुख दिया सी। तुसी पी। देवी दे नसो देवी कित है फिर असा अकाल पुरख का सिवरण कर अपने बंगभर आसन झाड़े ते ऐसे शेर पैदा हुए उन्होंने सारे दैत भख लिते असी इश्न कर ध्यान कर बैठे तो दैत एक पी जीवद नांद नज़र आया पिछे देवी प्रगट पई दैत युद्ध करने को कोई ना नजर आया सर्व मर पड़े देवी प्रसन्न पई कलजुग विखे तेरा पंथ चलेगा और मैं आपके अंग संग रहागी तुसा मेरी रखिया करी है ऐसे उत्तम बचन सुनकर परम प्रसन्न हुए गुरु जी तैयार हुए चले थोड़े ही दिनों में संगत को दर्शन देते दरबार लगाते प्रयाग काछी आदि तीर्था में दीदार देते पटने शहर में गंगा जी के किनारे पर उत्तम स्थान जानकर महलों की स्थिति की पिछे सुनकर सिख भी आए गए मंगल सुधि सप्तमी सम्मत सतारा सो तेरह को गुरु दसवें पादशाह जी ने अवतार तारे सब भूम लोक पताल अकाल देव सिद्ध गुप्त प्रगट चित्रगुप्त रिखी पीर पैगंबर, ओलिये पशु पंछी शरण आर्ण दर्शन कित करते पे और अकाल पुरुष जी ने आकर फिर पुष्पों की बरखा करी और मुख थी यह बचन कहा तर पंथ का वाली प्रगट पया है सर्व पृथ्वी का पार उतारेगा और जीवा की रखिया करेगा और नरसंग जी अवतार जी ने दर्शन करके गर्जना किया ऊंचा शब्द किया और मेघों की ही न्यागी गर्जा और श्री गुरु जी का नाम गोविंद राय जी रखे शेर का पंथ चलेगा और गुरु जी के साथ शक्ति हाजिर रहेगी कहकर सर्व देवता अलोप पे गुरुजी बटने आए बैठे साहबजादे को देखकर कर प्रसन्न हुए जब गुरु गोबिंद राय दस वर्ष के हुए ता गुरु तेग बहादुर जी ने हुक्म दिया चार लिखारियों को बोले जो बचन कहे वो लिखा करो बक्तमल धर्म राय खड़ग दया राम यह चार लिखारी आन हाजिर हुए श्री गुरु जी हुक्म दिता जो सिख पुछण और श्री गुरु मुखवाक संथा सिखा को हुक्म देवन ती लिखा करो गुरु गोबिंद राय जी वे वे अचरज खेल खेले अपने इष्ट धर्म का उपदेश सिखा संगत प्रति कर लगे और इस कथा प्रसंग का चरित्र सर्व विचित्र नाटक के छेवें व्याय विखे कहा है जद श्री गुरु जी बचन किता तब मान सिखा दे मन ते शंक उपदेश दे जाहर करने, करने सर्व प्रसन्न लिखा दिए बचित्र नाटक का प्रसंग चला वागुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह आगे गुरु तेग बहादुर जी की कथा चली जद गुरु तेग बहादुर साहब जी ने दिल्ली में सी दिता ता श्री गुरु कलगी जी ने हुक्म किया हे सिखो ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਸੀਸ ਲਿਆਓ ਤਾਂ ਜਿਉਂ ਰਾਮ ਹੁਕਮ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰ ਪਿਆ ਕੁਦਰਤ ਨਾਲ ਸੀਸ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੁਰਕਾਂ ਦੇ ਪਹਿਰੇ ਖੜੇ ਹੀ ਰਹੇ ਕੋਈ ਖਬਰ ਨਾ ਰਹੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸੀਸ ਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਪਿੱਛੋਂ ਗੰਗਾ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਪਹਿਲੀ ਪੌੜੀ ਜਪ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਦੁੱਧ ਆਹਾਰ ਕਰ ਸੁਧ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀ ਤਰਜੀ ਨੇ ਤਦ ਆਕਾਸ਼ ਬਾਣੀ ਹੋਈ साडे फुल गंगा नहीं तार हर सर अमृतसर तो पहाड़ कोस बारह से लेकर चफेरे श्री अमृतसर जी की पवित्र भूमि भूमिका तीन सौ अठ सठ तीर्था दे तुल है जो पखे ग्राम हर सर थान है उथे श्री गुरु नानक जी जपजी का इकहत् सौ पाठ करके वर दिता से इत संसार का उदार होगा धरती का आद है गुरु का तीर्थ है सर्व तीर्था की शक्ति उस विखे आई है श्री अमृतसर फुल इश्न करवा के जब जी का पाठ करवा परम शरदा सहित कड़ा प्रशाद वरताओ यथा शक्त अन्न वस्त्र गज अस्त पूजा कर उत्थे फल प्रवाह दो सिखा पुछा जी गुरु सचे पातशाह ਸੰਗਤ ਆਖਦੀ ਹੈ ਅੱਗੇ ਜਿਤਨੇ ਗੁਰੂ ਹੋਏ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪਣੇ ਹੱਥੀ ਗੁਰਿਆਈ ਦਾ ਛਤਰ ਝੋਲ ਸਿਰ ਤੇ ਫੇਰਦੇ ਸਾਇ ਤਾਂ ਤਖਤ ਤੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਬੈਠਦੇ ਸੀ ਸੋਢੀ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪੂ ਗੁਰੂ ਬਣ ਬੈਠਾ ਹੈ ਨਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਆਖਦੇ ਹੋ ਜੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਨਸਾ ਅਵਤਾਰਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਜੋਤ ਹੈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪ੍ਰਤੀਤ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਦਸਾਂ ਅਵਤਾਰਾਂ ਦਾ ਇਕੱਤਰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਵਾਏਗਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਸਿੱਖੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਹਜੂਰ ਬੈਠ ਕੇ ਬਾਣੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਚੌਥੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦੀਆਂ ਲਾਵਾਂ ਕਾ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਪਾਠ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਲਗੀਧਰ ਐਸੀ ਕਰਾਮਾਤ ਦਿਖਾਈ ਨੌ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ दसवं गुरु गोबिंद सिंह जी दुबान लगाए कह बैठे सिख दर्शन करके निहाल होए फिर गुरु जी ने हुक्म दिता गुरु रामदास जी दी श्री गुरु अर्जन देव जी ने तप जप भजन किया है और संगता को निहाल किया है सिखो तुसा भी पूजा करनी जे कोई मन करके तन करके राम सिला गुरमुखी अखरा साथ दर्शन करेगा वह सिख मेरा दर्शन करेगा और अकाल पुरख का वचन है गुरु तेग बहादुर जी का हुक्म मन के गुरु गोबिंद सिंह जी जपजी साहब का पाठ किया गुरु अर्जन साहब जी का हृदय विखे ध्यान धरके गुरु जी दर्शन दिया फिर अमर शिला पर विराजमान हुए और वचन किया हे सिखों जी साहब का पाठ करन से सर्व कार्य सिद्ध हो जाएंगे और शुद्ध भावना साथ आहार दुधना क्या करो तू गुरु जी का दर्शन होगा और सिखा अर्ज करी सच्चे पातशाह जी असी फुल फुले जाकर परवाईए और आग्या हो तो सी फुल हर सर जी ले जाओ बचन मान कर दया राम धरमू हठीला हुक्मदास साहब दास हिम्मत दे भाई दास उदय चंद भक्तमल बधु पनी फल के तुरे जायकर अमृतसर जी पहुंचे अमृतसर जी स्नान कराए कर यात्रा करके फिर संगत ने गंगा सर की तैयारी की तीसरे पहर गंगा सर जी जाए पहुँचे स्नान किया मन शीतल हुआ और कहा बड़ा तपोबल है और संगत बड़ी आनंद होती पई तन गुरु जी हैं ऐसे सुंदर तीर्थ का दर्शन कर अशनान कर सर्व लोग के शौक दूर होशाद कराए कर अरदास कराए कर फुल को कराए कर जब जी साहब का पाठ करके फुल सिखा ने जायकर रावी विखे प्रवाह दिए तब संगत दीवान लगा कर बैठी एकादशी का दिन सी तद संध्याकाल विखे गंगा जी ने दर्शन दिया और सत प्रक्रमा करिया, बैठ कर दर्शन कर अर्ज करी और कहा पापी लोग मेरा नाम लेके स्नान करते हैं इस कारण मेरा रंग काला हो गया सी ताते मैं विष्णु भगवान जी के पास अरदास करी मेरा रंग श्वेत हो गया जीता विष्णु भगवान जी, जी कहा तू श्री अमृतसर जी कर दर्शन कर आवो ता तेरा रंग शवेत हो आएगा नाना प्रकार के दे देवी देवते सिद्ध साधु तपिशर, मुनीषर नौनाथ विवंजा वीर छे जति गुप्त प्रगट से श्री गुरु ग्रंथ साहब जी के पास वास करते हैं और श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का दर्शन कर सुख में रहते हैं सिख गुरु के फुल्ला को नमस्कार करके गंगा जी के मुख थी वार्ता सुन के बड़े खुश हुए सम्मत सतार सौ बत्ती मांग उनती श्री गुरु तेग बहादुर जी दे प्रवाहे यह शब्द सिखा ने पढ़िया सुही महल्ला पहला साजन चले प्या क्यों मेला हुए प्रेम संयुक्त शब्दों का पाठ करके सिखा भोग पाया फिर गंगा जी ने कहया हे गुरु जी के सिखो विष्णु भगवान जी कह जब जी पाठ करे करा वह उसकी चौरासी कटी जाएगी अपनी इच्छा अनुसार बैकुंठीपुरी आए रहेंगे जब जी मंत्र मेरे स्वास है गुरमुखी अखर मेरे रोम हैं फिर गंगा जी आख्या उस रोज दी मैं संत रूप धार के रही हाँ मेरे को श्री जपजी साहब का पाठ सुनाओ सिख गुरु के सुन के प्रसन्न हुए बंधु पुनी आते भाई गुरदास जी ने गंगा जी को बड़े प्रेम से श्री जपजी साहब जी का पाठ सुनाया गंगा जी सुनकर निहाल हुई ਤਾ ਸਿੱਖਾਂ ਸੰਕਾ ਪੁੱਛਿਆ ਗੰਗਾ ਮਾਤਾ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਬਗੀ ਰਥੀ ਨਦੀ ਤੇ ਕਿਤਨੇ ਬਰਸ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਤਾਂ ਗੰਗਾ ਜੀ ਕਹਿਆ हे ਸਿੱਖੋ ਮੇਰਾ ਮਨ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ। ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਮੈਂ ਆਈ ਹਾਂ ਜੋ ਮੇਰੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਕਰੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਪਹਿਲੇ ਖੂਹ ਪਰ ਪੁਨ ਸ੍ਰੀ ਅਮਰਤ ਸਰ ਸरोवर ਹਰ ਸਰ ਮੈਂ ਸ਼ੁੱਧ ਮਨ ਸੇ करके फिर जब जी साहब जी का इकहत् सौ पाठ करेगा को प्रतख्य मैं दर्शन देवांगी और इस जगह यज्ञ दान तपस्या कड़ा प्रसाद कीर्तन तिल हो के मिलता फलदा है इस जगह बहुत संत गुप्त प्रगट रहेंगे नाम का प्रवाह चलेगा दिनों दिन कला सवाई होगी सिखो थ तो गुरु पूरा है दे, दे का सच्चा धनी है इसकी दुहाई चार कुंट फिरेगी बड़ा भारी पंथ प्रगट करेगा शब्द चढ़े सवाई इसमें और अकाल पुरख में अभेदता है हे सिखो गुरु जी की सच्चे मन से सेवा करो मेरी पीड़ी का मालक मालिका तो सतगुरु है दस पाशाहियां गुरु गुरु नानक गुरु गोबिंद सिंह एक रूप जानो हे सिखो यह तीर्थ बहुत पुराना है जो इस जगह इश्नान कर दर्शन करे तिसको गंगा जी का दर्शन होेत्र का कुछ काम नहीं यहाँ सतगुरु जी के तीर्थ का निवास है सिख सुन के बड़े राजी हुए तन तन गुरु का तीर्थ इतना कहकर ਗੰਗਾ ਜੀ ਅਲੋਪ ਹੋ ਗਈ ਅਰ ਸਿੱਖ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਜਾਪ ਲਗੇ ਕਰਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਫਤਿਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਇਹ ਸਾਖੀ ਸੋ ਸਾਖੀ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਸਾਖੀ ਹੈ ਜੋ ਆਪ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਕਲਗੀਧਰ ਜੀ ਦੇ ਮੁਖਾਰ ਬਿੰਦ ਤੋਂ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਵਰਤਾਈ ਹੈ ਸੋ ਸਾਖੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਲੈ ਰਹੇ ਹਨ ਆਪ ਜੀ ਸਰਵਣ ਕਰੋ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਤੇ ਅਗਲੀ ਸੋ ਸਾਕੀ ਦੇ ਅਗਲੀ ਸਾਕੀਆਂ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰਜੀਓ YouTube ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ ਵਾਹਿਗੁਰਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ